कफ सिरप से बच्चों की मौत, जहर बना इलाज। सोचिए, खांसी की दवा जो बच्चों को राहत देनी चाहिए, वही बन गई मौत की वजह। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 21 मासूम बच्चों की मौत हो गई और वजह थी जहरीला कफ सिरप। जांच में खुलासा हुआ कि इस कफ सिरप में थाइलिन इथाइलिन की मात्रा 0.1% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये सिरप में 48.6% थी, जिससे बच्चों की लीवर और किडनी फेल हो गए। अब सरकार इस पर एक्शन ले रहे हैं। कोल्ड ड्रिप रेलाइट जैसी सिरप पर बैन लगा दिया गया। डॉक्टर से दवा कंपनियों तक जांच शुरू हो चुकी है। दोस्तों याद रखिए, बच्चों को कोई दवा देने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें, क्योंकि इलाज की गलती जान ले सकती है। तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए।